هيا بسم الله. पास ये पेशेंट आए थे सऊदी अरेबिया से, डायरेक्ट ये फ्लाइट लेके एयरपोर्ट लैंड किए, एयरपोर्ट से डायरेक्ट ये क्लिनिक पे आए हैं। 4-5 घंटे की इन्होंने फ्लाइट ली है। उसके बाद इनको बैक पेन स्टार्ट होगी, जिसकी वजह से ये एयरपोर्ट उतरते ही क्लिनिक में आ गए। उसके बाद हमने इनकी ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट सेशन जो होता है वो तकरीबन 1 से 1.5 घंटे का होता है, जिसके अंदर हमने आपको सिर्फ एक ट्रीटमेंट का हिस्सा दिखाया है। अब हम इनकी ट्रीटमेंट सेशन स्टार्ट करते हैं। नाउ गेट अप एंड टेल मी हाउ डू यू फील नाउ? الحمد لله انا افضل الحين في much better.